जब आप एटीएम मशीन से पैसे निकालते हो उस समय आपके साथ धोखा होता है, आपको ठगा जाता है। क्या पैसा ठगा जाता है? नहीं। तो फिर क्या ठगा जाता है, चलिए जानते हैं। जिस समय आप एटीएम मशीन से आप अपने पैसे को निकालते हो उस समय एटीएम मशीन के अंदर कुछ इस तरह का आवाज आता है। इससे लोगों को ये लगता है कि एटीएम मशीन हमारे पैसे को गिन रहा है। गिनता तो जरूर है, लेकिन लोगों को ये भी लगता है कि वो आवाज गिनने की है, लेकिन ऐसा नहीं होता है। लोगों को ये संतुष्टि दिलाने के लिए कि हमारा पैसा गिनती हो रहा है, एटीएम मशीन के अंदर पहले से ही एक स्पीकर फिट कर दिया जाता है, जिससे लोग धोखा में रहता है। अब आप ही बताओ आपके साथ धोखा होता है या नहीं। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो शेयर जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।